बुर्जुगुड़ा हाँ सर हाँ टे ना कहले तुम मो ना हूँ जय कृष्ण हरका जय कृष्ण हरका एटा गोटे बहुत भल सुंदर सेटअप करिछ देसी कुकुड़ा चाष करिकी तो माने को जिनसा तुम अलग करुछ आमर तो प्रत्येक गाँव में सब घरे देशी कुकुड़ा लोक रखुंट कि तुम टे अलग प्रकार करुछ अलग प्रक्रिया करुछ तो कौन कौन तुम अलग करुछ नुआरू करुछ ए सब जिन गुड़ाक आमको टे कह बुझाओ आम जाना आम जो सुटिंग भी करुछ अलग लोक भी देखेबू हाँ मो भाविली चिंता गोटे आसला कुत्ता चाष कर मत आगर किसी जना नाला आम सार मैंने आसिक आमको साहस कले गलापर चिया रखला गोटे 15-20 दिन पर आपको अलग कर 15-20 दिन पर अलग कर चिया फुटेला 15 दिन 2 सप्ताह सांगे रहिला अच्छा रहा चिया अलग कर चिया को अलग कर दो हाँ सर चिया अलग कले अल्प दिन पर आउे से अंडा को पड़ा दिन पर केते दिन पर आसीबो 16 दिन पर अलग करदेला अंडा अवस्था पड़ा 15 दिन पर आसी जाउची 15-16 दिन 15-16 दिन पर माने धर चिया फुटेला हाँ सर 15 दिन छुआ को सांगे रखिला तापर छुआ अलग माँ अलग हाँ सर तापर पुणी 15 दिन पर से अंडा को आसी जाउची तो से अंडा को आसीबा पई कोन ताको करूछ तुम केमिति प्रक्रिया कर चियार अलग कला परे 3 दिन ताको पानी रे एरा कर सर बिजौ सर मैं ताको पानी रे बुडौछ अच्छा केते समय पाखा पाखी पानी रे बुडौछ बाकी मिनिट परे बुडौ गोटे मिनिट ऊपर ताको सर पानी रे बुडे के रखुछ 3 दिन लगातार 3 दिन हाँ सर हां आउ कोन कोन करूछ 3 दिन पर ताको अलग कर देले से दाना पाना खाई से 15-20 दिन पर आउटर अंडा अवस्था 15-16 दिन पर 15-16 दिन 20 दिन भीतर 3 सप्ताह धर हाँ सर 3 सप्ताह भी धरले भी 20 दिन भीतर से पुणी अंडा को आसी जाउछ हाँ सर अच्छा तो एटा केते वर्ष हेलानी तमे एमितिया करिबा आरंभ करिछ केते मास हेलानी रहला तो वर्ष में हेलानी सर वर्ष हेलानी हाँ सर अच्छा तो सब कुकुड़ा सेमितिया 15-20 दिन भितर अंडा को आसी जाती ना किछि किछिटा लेट करती ना कौन तुम कहा पाखे कौन सुविधा असुविधा कौन तुम फील कर पड़ा सर केते गोटे माने असल माने अलग टिके जाति बड़ जाति कुकुड़ा टिके लेट रहउ सर असिल टिके असल टिके हाँ सर टिके लेट रे होउ अच्छा लेट रे माने केते दिन से नउछन 20 दिन पर ही जाता तो ताको गोटे 5-10 दिन डिफरेंस हो 5-10 दिन डिफरेंस आउछि अच्छा आउ गोटे कथा कहल कि आम एमती करवा द्वारा अंडार किसी क्वालिटी रे किसी फरक आउछि कि माने किसी खराब अंडा हला कि माटी फाटीबा टाइप रो बेसी अंडा आउछि कि सेमती किसी डिफरेंस अंडा क्वालिटी रे किसी डिफरेंस नै किसी आसनी सर सब भलो आछि ए जो छुआ को अलगा कला परे जो 15-20 दिन भीतर जो आउछि ताको खाद्य को प्रकार ताको औषध कोन किसी अलगा करिया को पडुछि कि सेटा भी टिके आनी कि हमको देखेबो जदी तमर तो जदी अछि आनी कि टिके देखेलो सेटा बोले सेटा सर कैल्शियम का मौजूद सर कैल्शियम वो पानी रे दाना रे भी दे होछि नले पानी रे ताको पकी की दिया होछि कैल्शियम देले तारो टिके अंडा भी टिके भलो से आइ हो टेंथ रो टिके कुकुड़ा भी टिके भलो सुस्त हो जाय अच्छा तो तुम एटा को रेगुलर दउछ ना बेले बेले दरकार पड़ले खाली दउछ ना कोन पानी रे मो दे दो सर रेगुलर को दे दो पानी रे दे दो तो एटा देबा द्वारा भलो होउछि तमे कहउछ निश्चय भलो होउछि कहउछ ना सेमिति किछि फरक नै ना भलो होउछि अच्छा आउ ए जो माने एमिति करवा द्वारा थरो कि केतेटा लेखा अंडा दउछन्ती एमिति आगरु तो 4 मास को थरे दउथले एबे प्रापा कहि 2 मास को थरे हे गेला हां सर तो अंडा संख्या कमी छी कि एबे ना सर ठीक होछ अंडा संख्या 10-12 का दउछ 10-12 को दउछ 10-12 टा कोन असिल 10-12 दउछन्ती ना अलगाटा 10-12 को असिल का दउछ असिल 10-12 दउछन्ती असिल 10-12 दउछन्ती ठीक दउछन्ती असिल तो सिर भी दियंती हां सर तो ए जो छुआ को अलगा करूछ माँ को अलगा करूछ छुआ को कोठ रख ले कि तो रखी असुविधा नहीं घर पाखे बन छुआ से मोर रखी दो अच्छा तुम कहल कि 15 दिन पर छुआ को अलगा करूछ
ଆଚ୍ଛା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଛୁଆକୁ ଅଲଗା କଲେ ଅସୁବିଧା କି? ନାଇଁ ଅସୁବିଧା କିଛି ନାହିଁ ତ ଠିକ ଅସୁବିଧା କିଛି ନାହିଁ ସାର୍ ଭଲ ହବ ଯେ ହେଲେ ଆମକୁ ଟିକେ କରେଣ୍ଟ ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥାଉଛି ସାର୍। କରେଣ୍ଟର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ରହୁଛି ସେଥିପାଇଁ ତମେ ତାକୁ 15 ଦିନ ପରେ ଅଲଗା କରୁଛ ଯୋଉଦ୍ୱାରା କି ଟିକେ ସେ ମା ପାଖରେ ରହିକି ହଁ ସାର୍ ସେଇଟା ଟିକେ ବଢ଼ିଲା ପରେ ମୁଁ କିଛି ଅଲଗା କରୁଛି ସାର୍ ନହେଲେ 4-5 ଦିନ ଭିତରେ ଅଲଗା କରିଦେଲେ ହବ ସାର୍। ତାପରେ ତାକୁ ତମେ ଧର 15 ଦିନ ବି ରଖ ତାପରେ ଅଲଗା ନେଇକି ରଖିଲା ପରେ ହଁ ସାର୍ ସେଇଠି ତାକୁ କ'ଣ କେମିତି ଲାଇଟ୍ ଫାଇଟ୍ ଟିକେ ଦେଇକି ତାକୁ ପୁଣି କେତେ ଦିନ ସେଇଠି ରଖୁଛ? ଏଠି 15 ଦିନ ମା ସାଙ୍ଗରେ ରହିଲା ଆଉ କେତେ ଦିନ ସେପଟେ ରହିଲା? ନେଇକି ଆଉ 15 ଦିନ ରଖୁଛି 15 ଦିନ ରଖ 15 ଦିନ ରଖିଲା ପରେ ଟିକେ ବଡ଼ ହେଇଯିବ ପିଲା ଗୁଡ଼ାକ ସାଇଜ୍ ହେଲେ ମୁଁ ବାହାରେ ଛାଡ଼ି ଦେଉଛି। ବାହାରେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛ? ବାହାରେ ମାନେ କୋଉଠି ଏଇଠି ଛାଡୁଛ ନା ସେ ଏଇଠି କାହାଣୀ ଛାଡ଼ି ଦେଉଛି ଟିକେ ଅଳ୍ପ ଦିନ ହେଇଛ ମୁଁ ସେଠି ଛାଡ଼ି ଦେଉଛି ସାର୍। ସେଠିକି ଛାଡ଼ିଦେଲେ ଏଇ ଚିଲ କାଉ ସବୁ ନେଇଯିବେ ତ? ହଁ ଟିକେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ ହେଲେ ମୁଁ ଛାଡ଼ୁଛି ଟିକେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍। ହଁ ଆଚ୍ଛା ମାନେ ସେଠି ଟିକେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ ହେଲେ ଛାଡ଼ୁଛ? ବଡ଼ ହେଲେ ଆଉ ସେ ଚିଲ କିଛି ନେଇପାରିବନି ଆଉ। ଆଚ୍ଛା ତ ତମର ଏବେକା ଯେତିକି କରିଛ ହଁ ସାର୍ ଏଇ ଭିତରେ ତ କିଛି ଭଲ ଶୁଣିଲୁ। ହଁ ସାର୍ ଏବେ ବି କ'ଣ ଅସୁବିଧା ରହୁଛି ଯେଉଁଗୁଡ଼ାକ ତମେ ଯଦି ଲୋକଙ୍କୁ ଟିକେ କହିପାରିବ ଲୋକ ବି ଜାଣିବେ କି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା ଆଉ ଟିକେ ଏସବୁ ଅସୁବିଧା ଏବେ ବି ଅଛି ତାକୁ ଆମକୁ ଠିକ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କ'ଣ ତ ଲୋକଙ୍କୁ ଲାଗୁଛି କ'ଣ ଅସୁବିଧା ଏବେ ବି ଅଛି? ସେଟା ତ ସେମିତି କିଛି ନାହିଁ ସାର୍ ସବୁ ତ ଭଲ ଚାଲୁଛି ହେଲେ ବେଳେବେଳେ ମାର୍କେଟିଂଟା ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥାଉଛି ସେଇଟା ବି ଟିକେ ହେଇଯାଉଛି। ଆଚ୍ଛା ହଁ ସାର୍ ମାନେ ଅସିଲର ମାର୍କେଟିଂର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ରହୁଛି? ହଁ ସାର୍ ମାନେ କେତେ ଲେଖାରେ ତମେ ବିକ୍ରି କରୁଛ? କେତେବେଳେ 350 କେତେବେଳେ 400 କିଲୋ। ଅସିଲଟା? ହଁ ସାର୍ ଅସିଲର ମାର୍କେଟିଂ ତ କନେକ୍ସନ୍ କରେଇଲେ ତୁମକୁ 1000 ଟଙ୍କାରୁ କମ୍ ମିଳିବନି। ହଁ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ମାର୍କେଟିଂ ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥାଉଛି। ଆମର ପ୍ଲାନ୍ କରିଛୁ ସବୁ ମାନେ ଅସିଲ ହଁ ସାର୍ 1000-2000ରୁ କମ୍ରେ ଯିବନି। ହଁ ତମେ ଯେଉଁଟା 350, 400, 500ରେ ବିକ୍ରି କରୁଛ ସେଟା ଆଉ ମିନିମମ୍ ତାର ଡବଲ୍ ଦାମ୍ ମିଳିବ। ଏଥିରୁ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଆଉ ନେଟ୍ରେ ଟିକେ ଛାଡ଼ିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଆଉ ଏସବୁ ଫଟୋ ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଭେରାଇଟିର ଅଛି କହିଲେ ଲୋକ ଧାଇଁକି ଆସିବେ। ଆଉ ମୋତେ ବି ଲୋକ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଅସିଲ କେଉଁଠୁ ମିଳିବ ବୋଲିକି। ତମେ ଯଦି ମୋତେ ଦେଇପାରିବ ମୁଁ ବି ଯୋଗାଡ଼ କରିକି କହିବି କି ନାଇଁ ଯେ ଆମର ଯେକେପୁରଠୁ ସେଟା ହେଇଯିବ। ଆଚ୍ଛା ଖାଇବା ପାଇଁ ତମେ କ'ଣ ମାନେ କିଛି ଦାନା ଦେଉଛ ନା ନିଜର ଖାଲି ଚରାବୁଲା କରିକି? ଦାନା ଦେଉଛି ଦେଉଛି ସାର୍ ତାର ଚଳାବୁଳା ହେଇକି ଖାଉଛନ୍ତି। ତମର ମାଇ କୁକୁଡ଼ା ଟୋଟାଲ୍ କେତେଟା ଅଛନ୍ତି ଏବେ? ମାଇ କୁକୁଡ଼ା 40 ଥିବ ସାର୍। କେତେ ଥିବେ? 40। ଏଇ ଯେଉଁ ଅଣ୍ଡାରେ ଯେଉଁ ବସୁଛନ୍ତି ଅଣ୍ଡାରେ ବୋଲେ ଅଳ୍ପ ହେଉଛି ସାର୍। ଏଟା ତ ସବୁ ଯାକ ତ ଦେଉନାହିଁ ଅଣ୍ଡା। ହଁ ଦେଉନାହିଁ। 10-12ଟା ଏମିତି ଗୋଟେ ଦୁଇଟା ଭିତରେ ଦେଉଛି। ଆଚ୍ଛା 10-12ଟା ଖଣ୍ଡେ ହଁ ସାର୍ ଅଣ୍ଡାରେ ଆଜି ନହେଲେ କାଲି ନହେଲେ ବସୁଛନ୍ତି। ହଁ ସାର୍ କିନ୍ତୁ ସବୁ ମିଶେଇକି ମାନେ ଅଣ୍ଡା ଦେବା ବୟସର 40ଟା ଖଣ୍ଡେ ହେଇଯିବେ। ହଁ ସାର୍ ଆଚ୍ଛା 40ଟା ମାଇ ସାଙ୍ଗରେ ତମେ କେତେଟା ଗଞ୍ଜା ରଖିଛ? ଗଞ୍ଜା ଗୋଟେ 20ଟା ଥିବ ସାର୍। 20ଟା। ତ ଗଞ୍ଜା ସେତିକି ତ ଦରକାର ନାହିଁ, ଗଞ୍ଜା କମ୍ ରଖିଲେ ବି ହେବ। ହଁ ସାର୍ ଆମର ଅଛି ସାର୍ ସେମିତି ତ ଆଉ ବିକ୍ରି ହେଇନି ମାର୍କେଟିଂ। କହୁଥିଲେ ତାଙ୍କର 20-30ଟା ଖଣ୍ଡେ ମାର୍କେଟିଂ ପ୍ଲାନ୍ ଅଛି। ଆମେ 9 ତାରିଖ ଦିନ କରିବୁ ଛାଡ଼ ଖାଇଦିନ। ମାନେ ଏଇଟା ମାନେ ଅସିଲ ନା? ଅସିଲ ଆପଣ ଦେଖୁନାହାନ୍ତି ସବୁ କୁକୁଡ଼ା ଅଛନ୍ତି। ତମେ କାହିଁକି ତାକୁ କିଲୋ ହିସାବରେ ବିକ୍ରି କରିବ ବାବା? ମାର୍କେଟିଂ ଏଇଟା ଟିକେ ହେଲ୍ପ କର। ପ୍ରାୟ ଲୋକ ଅସିଲକୁ ଏଇ ବିଷୟ ବିକ୍ରି କର ନା। ମୁଁ ବି କଣ୍ଟାକ୍ଟ ନମ୍ବର ଦେବି କଥା ଏବେ ଯଦି ଫୋନ୍ ଲାଗିବ ଫୋନ୍ରେ ବି କଥା ହେବା। ଆମ ଗାଁରେ ବି ଜଣେ ଅସିଲ ଚାଷ କରନ୍ତି ସେ ପିଲାର ଗୁଡ଼ାଏ କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଅଛନ୍ତି। ସେ ଲୋକ ଆସିକି ନେଇଯିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି। ଗୋଟେ ମାର୍କେଟିଂ ସୁବିଧା ହେଲେ ତ ସବୁଠୁ ଭଲ ସାର୍। ହଁ ନାଇଁ ବହୁତ ଭଲ ହେବ। ବଢ଼ିଆ ବହୁତ ଭଲ ଅଛନ୍ତି। ଠିକ୍ ସେପଟେ ଦେଖାଅ ଖାଲି ଆମକୁ ନୁହଁ ଟିକେ ତମେ ବୁଲେଇକି ସବୁ ଦେଖାଅ ଆମକୁ ଖାଲି କଥା ହେଉଛି। ଯାଅ ସେପଟେ ଦେଖାଅ ଏବେ ବନ୍ଦ କର ବେଶୀ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବ। ଏବେ ଏମିତିଆ ମାଇ ସାଙ୍ଗରେ ଚିଆଁ କେତେଟା ଏମିତି ଡବା ଅଛି କହିଲ? ଏଇ ଯେଉଁ ଝାରି ଅଛି 6ଟା ଅଛି। ବଢ଼ିଆ ତମେ ବନେଇଛ। ଏଇ ଘର କ୍ୱାଲିଟିଟା ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛି, ବହୁତ କମ୍ କଷ୍ଟ ହେଇଛି। ଏଇଟା ଦେଖିଲା ଭଳିଆ ହେଇଛି। ଗୋଟେ ବୁଦ୍ଧି ଲଗେଇକି ଦେଖ ଲୋକ ବହୁତ ଜାଗାରେ ବଡ଼ ଖମ୍ବା କରନ୍ତି, ସେମାନେ ବେଶୀ କଷ୍ଟ ଆସିଯାଉଛି। ଭଲ କ୍ୱାଲିଟିର ଲୁହା ଦେଇକି କରିଛ। ଆଉ ଦେଖ ଜମିନଟା କେମିତି ସେ ସିମେଣ୍ଟ କରିନାହାନ୍ତି।
ବୁଝିପାରୁଛ ନା ମନୋଜ? ଆଜ୍ଞା এই জমিକୁ ବି ଦେଖାଅ ଦିଅ ମୋତେ ଟିକେ ଜାଣ ଭିଡ଼ିଓଟା ଏବେ। এইটা ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ସବୁବେଳେ ଘରଟେ କରିବା କହିଲେ ଜମିକୁ ଆମେ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ସିମେଣ୍ଟ କରିଦେଉ, କିନ୍ତୁ ଏ ସିମେଣ୍ଟ କରିନାହାନ୍ତି ଯେଉଁଟାକି ସବୁଠୁ ଭଲ। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତିଆ ଆଦୌ କିଛି ବି ସ୍ମେଲ୍ ନାହିଁ ଆଉ କେତେ ସଫାସୁତୁରା ହେଇକି ଅଛି। ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ଘର ବନେଇଛନ୍ତି ଏଇ ଘର ଗୁଡ଼ାକ ବି ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି ଆମର ଲୁହା ପାଇପ୍ ଜିଆଇ ପାଇପ୍ को पिलर हिसाब रे काम रे लगेइछंती एवं सेतिरे टी टाइप रो करि देकी ताकू सपोर्ट करिकी एस्बेस्टस देकी से पटे गोटे एस्बेस्टस बोधे 10 कि 12 फुट रो एस्बेस्टस ना केते लंबा रो एस्बेस्टस टा 8 फुट रो तापर से पटे 8 फुट ए पटे 8 फुट 16 फुट रो एस्बेस्टस आ साइड रे सिंपल तार जाली किंतु भलो क्वालिटी रो देइछंती। ता सांग को लक्ष्य करंतु तार जाली सांग को से केते बहुत सुंदर भाव रे आमर पर्दा देइछंती। पर्दा देवार माने हैला कि पानी भी पसिबोनी आउ ठंडा मध्य आद्य होबो नै, ठंडारू मध्य रखा हे परिबे। आ ए साइड रे देखंतु मु ए साइड रे छिड़ा हेछि पाखा पाखी ए साइड रे एपटे 5 फुट आ से पटे पाखा पाखी 8 फुट हाइट रे करिसंती। तो बहुत बढ़िया साइंटिफिक भाव रे कम खर्च रे ता सांग को ए जो आमर कुकुड़ा गुड़ाक एथिरे चढ़िबा पई मध्य बाउंसर सिस्टम देइछंती आ सोफा अछि आद्य बिल्कुल स्मेल नहीं। आ एथि पई आमे अनेक समय रे भाबो कि बढ़िया घरटे करिया बोले कि आमे सीमेंट कर दो, किंतु हमको सीमेंट करले एक्चुअली असुविधा। अच्छा भाई आपण एमिति सुविधा करिसंती जो द्वारा कि साप मध्य पसि पारिबोनी। एपटे देखंतु एई देखंतु एठी प्रथमे तो हला तार जाली पछपट को पुणे गोटे फाइन गोटे जाली देइछंती साप पसि पारिबोनी। माने एटा 3टा लेयर अछि एई तार जाली ता पछपट को एटा फाइन तार जाली ता पछपट को एटा प्लास्टिक रो नेट टारपुलिन जोटा कि ठंडारू रक्षा करिवो। एई जालीटा हमरो सापरू रक्षा करिवो। एई जालीटा हमरो ओवरऑल सब किछि वन्य जंतु को पाखो रक्षा करिवो। तो बहुत भलो भाव रे करिसंती। तो एई घर रो केते खर्च आस्थो आपन के हिसाब रे भाई ना? 40 भीतर खर्च होइथिवो। तो एटा हमें यदि 8 8 16 फीट नेले ए लंबा केते फीट अछि? 30 अछि। तो 15 30 16 माने 450 स्क्वायर फीट रो घर को 40 भीतर खर्च माने 100 टंका स्क्वायर फीट भीतर साइंटिफिकली घरटा केते बढ़िया भाव रे हेइ। ठीक अछि आमे हाँ टिके ब्रूडर को जीवा आउ डायरेक्ट पॉज कर देबा को पड़िबो। टिके पॉज कर देला ब्रूडर रे आमे हाँ एटा देखंतु एई घर बाहरे एटा गोटे घर बनौछंती कि एटा बसिबा पई टिके। अच्छा एटा तांकर निजर रेस्ट सेट पई करूछंती। ता सांग को एई एरियाटा को मध्य से गोटे घेरा देई के रखिछंती जो द्वारा कि कौनसी प्रकार वन्य जंतु आदि आसी पारिबो नाही। आ देखंतु यार चारिपटटा केते जंगल रे परिपूर्ण अछि, माने जंगल भितरे मध्य से देशी कुकुड़ा चाष करि पारुछंती। जदि एमिति घेरा करि न थान्ते किंबा एमिति बाड़ देई न थान्ते बाहरे मध्य ताहले एक्चुअली हमर जो बण बिलेई अछि किंबा वन्य जंतु अछंती से माने आसी कि नै जानते, किंतु एमिति करिवा द्वारा तांकर संपूर्ण भाव रे एटा सुरक्षित है कि अछि। एटा असिल टोटाल यांक पाखरे 40टा माई एबे एवं 20टा गंजा देखंतु को क्वालिटी रो तांक पाखरे असिल कुकुड़ा अछंती देखंतु। आउ जहाँ को ये असिल ब्रीड दरकार कांटेक्ट करंतु। ये असिल 1 नंबर का क्वालिटी है, जिसको चाहिए तुरंत संपर्क करें। हमारा फ़ोन नंबर है 7787013593। और एक बार फ़ोन नंबर कही दिला दिनेश। 7787013593।
87013593। यस, इसी में संपर्क करने से ये अच्छा क्वालिटी का असील, चाहे मेल चाहे फीमेल जो भी है उसको भेज दिया जाएगा, पहुंचा दिया जाएगा वाजिब रेट पर। ठीक है, धन्यवाद। ये है ब्रूडिंग हाउस, जो जगह 15 दिन पर चिया मान को अलगा आनिकी एठी रखुछंती। अच्छा, एतिकी जगह भितर भाई ना केते छुआ रखी पारुछ एका संगरे? हाँ, नहीं एतिकी जगह भितर केतेटा तमे 40 रही जीव। तो बेसी जदि संख्या बढ़ी गले तुमको एटा टिके बड़ घर करिया को पड़िबो। तो ये देखिए, ये चिया सब किस तरह का है, बहुत अच्छा। ये गोटे बड़ कुकुर अच्छे भितर गोटे कहीं बड़ रखी जाए। अच्छा, दाना कौन दूचे? आईटे करेंट व्यवस्था कर 15 दिन माँ पाखे रोचंती, आ पाखापाखि आउ 15 दिन रु 20 दिन मासे पर्यंत एठी रोचंती। बेसी कुकुड़ा हेले ना एपट साइड रे भी। हाँ हाँ, अच्छा, ज़्यादा बेसी संख्या हो गले एपटे साइड भी ब्रूडिंग सिस्टम करिसंती। अच्छा, एपटे एबे भी अछंती, तो एपटे भी एठी भी गोटे चिया अछि। यार मुंडरे भी बोधे खुंपा खुंपी करिसंती। हाँ, असील एटा है प्रकृति। असील माने एटा करिवे, से माने खुंपा खुंपी हेबे, माड़ गोल हेबे, से फाइटर बार्ड ना, तांकर से प्रकृति। तो दैट मीन्स माने इट इज ए गुड कैरेक्टरिस्टिक रो असील एटा। ठीक अच्छे, ठीक अच्छे भाई ना, बहुत बढ़िया कामटे कर लोक मानक ये जनइबू आउ बतेबू। आ एटा केमिति भल टे मार्केटिंग हो पार आमको टे चेष्टा करवा है।